अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी डिस्कशन रहेगी रिगार्डिंग कोरेक्स टी। कोरेक्स टी जो है काफ़ी ज़्यादा किस्म का इफ़ेक्टिव सिरप है जो कि कफ़ में यूज़ किया जाता है, स्पेशली फॉर द ड्राई कफ़। और इसका जो मेजर यूज़ है वो तब होता है जब ये डिस्टर्ब करता है लोगों की नींद, चूँकि ऐसे लोग जिनको नींद के दौरान डिस्टर्ब हो जाते हैं कफ़ की वजह से, तो तब ये इस्तेमाल किए जाते हैं। इसमें गनूरगी होती है, नारकोटिक्स में ये आता है। इसके अलावा ड्राई कफ़ में इसके इफेक्टिव रिज़ल्ट हैं। 6 साल से कम उम्र के लोगों के लिए एज़ पर डॉक्टर रिकमेंडेशन यूज़ होगा, और अगर उनसे बड़े हैं तो वो 3 टाइम दिन में 1 टीस्पून ले सकते हैं। करंटली इसकी प्राइस है 98 रुपीज़। मार्केट में आप फाइज़र की इस प्रोडक्ट को परचेज़ कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, टेक केयर।